हेलो गाइस एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल टीम ब्लॉग। मैं हूं संध्या और मेरे चैनल पे आप सभी का स्वागत है। आज फिर से मैं ऑफिस से आ गई हूं और आज मैं थोड़ा फ्रेश हो गई हूं क्योंकि मैंने सोचा कि चलो नहा धो लेते हैं। और आज बाल जो हैं वो भी एकदम गीले गीले हैं, तो इसमें स्नीजिंग करने का एक अलग ही थोड़ा सा शायद से लुक जो है वो अच्छा लगेगा। तो स्नीजिंग पाउडर भी है अपने साथ, और साथ में मैंने आज एक और एक्सपेरिमेंट करने जा रही हूँ। ये है आर्टिफिशियल हेयर, तो जिसका हम जूड़ा बना लेते हैं। तो ये है, तो मैं छिटनी पाउडर का इस्तेमाल करूँगी और ये जो हेयर है इसको थोड़ा थोड़ा सा उसी के साथ में मैं इस तरह से ऐसे इंसर्ट करूँगी इसको, और उसके बाद फिर हम स्नीज लेंगे। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और जो न्यू हो तो प्लीज़ वीडियो को पूरा एंड तक देखना और वीडियो को शेयर भी कर देना। तो चलिए करते हैं स्टार्ट। हम सबसे पहले लेंगे स्नीजिंग पाउडर। और वैसे मेरे लिप्स कैसे लग रहे हैं, मैंने ग्लॉस लगाया हुआ है, इतना लिपापोती कर लिया है क्योंकि मुझे एक वीडियो और शूट करना था जो मैंने अभी शूट कर लिया है इससे पहले, लिप जूमिंग का। और लिप जूमिंग एंड स्माइलिंग का जो एक वीडियो था वो मैंने अभी रिकॉर्ड किया था, तो मुझे ये उसमें मतलब करना था, रिक्वेस्टिंग वीडियो थी वो। मैंने वो कर लिया है, थोड़े टाइम में भी अपलोड कर दूँगी। तो चलिए, स्नीजिंग पाउडर जो है वो है मेरे हाथों में, और वन साइड ही मैं इसका इस्तेमाल करूँगी। क्या पता उसी में अगर मेरा लिप ग्लॉस अगर मेरा ख़राब हो गया तो जज मत करना, क्योंकि ये है ही ऐसा ही है, एक पता नहीं क्या है, ऑयली ऑयली सा, मुझे इतना पसंद नहीं है, बट फिर भी मुझे वीडियो के लिए करना पड़ा था। तो चलिए, ये देखो ये लग गया इधर, स्नीज करते करते पता चला पूरे मुंह में हो जाएगा। तो चलिए, एक बाल जो है उसका टुकड़ा लूंगी। वाओ, हो। आंखों में कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, कुछ ज़्यादा ही स्नीज हो रही है। आहा, आहा। 2 या 3 ही स्नीज आ रही है, उसके बाद आ ही नहीं रही। आज तो देख सकते हो। तो चलिए, वन मोर, विल ट्राई। दूसरे नाक में थोड़ा सा ही लूँगी, शायद से मैं ज़्यादा ले लेती ना, इसकी वजह से नहीं हो पाता है, पता नहीं। चलिए इसका करते हैं। इसमें भरा हुआ है एकदम से, ऐसा लग रहा है मैंने बहुत सारा। इसमें तो पता नहीं क्या। बहुत गुदगुदी हो रही है। छींक आती है ना तो अपने आप आँख वाँख से बंद हो जाती है, आ ही नहीं रही, अंदर अंदर है, तड़प रही है बस, तड़प तड़प। यार
आज तो नहीं करते करते भी नोज़ ब्लोइंग वाला चैलेंज हुआ जा रहा है धीरे धीरे पर अच्छा है। येलो येलो स्टिकी टाइप में नहीं निकल रहा, वो मुझे बहुत गंदा लगता है, मुझे खुद ही नहीं पसंद है। वीडियो क्या शूट करूँगी मैं उसमें, तो चलिए कोई बात नहीं, ये कॉमन सी चीज़ है जो कि नेचुरल है, कोई बात नहीं। सो वीडियो मैं करूँगी यहीं पे एंड, और मिलते हैं आपको नेक्स्ट चैलेंज के साथ में। देखते हैं मैं नेक्स्ट वीडियो किसका एक्सेप्ट करती हूँ, चैलेंज जो है वो किसका एक्सेप्ट करती हूँ। तो आज वैसे देखा जाए तो थोड़ा सा नोज़ ब्लोइंग वाला चैलेंज भी ना करते करते हो गया है तो वो वाला भी थोड़ा सा मैंने किया, आई ट्राई, मैं कभी बाद में अगर करती हूँ तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट टाइम नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर ऑफ़ योर सेल्फ, बाय बाय, लव यू।